चलो मैं जब बाहर का नज़ारा दिखाता हूँ आज कैसा दिख रहा है, क्योंकि आज मैं दूसरी जगह पे आ गया है, एस्पेन से दूसरे जगह में, तो आपको दिखाता हूँ मैं। तो देख सकते हो बाहर का नज़ारा। आज प्लान कर रहे हैं यहाँ क्रिकेट खेलने के लिए, तो कैसा रहेगा आप बताओ। और देख सकते हो यहाँ दूसरे साइड बहुत सारे शिप लगी हुई हैं, बहुत सारी शिप है यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे कंटेनर के लिए है, जो कंटेनर लोड होती हैं, बहुत सारे एमएससी के और सारे जो होते हैं कंटेनर वो यूज़ होते हैं। यहाँ पे देख सकते हो।